सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपनी निंजा 10,000 कंप्लीट कर चुकी है। तो अब मुझे इसके टायर चेंज कराने हैं, तो मैं आज टायर चेंज कराने जा रहा हूँ अमरोहा। और हाँ, मुझे आपको एक बात और बतानी थी। अपनी बाइक में जो अभी टायर हैं वो स्टॉक टायर हैं IRC के। तो इसमें बबलिंग इशू बहुत ज़्यादा है। अभी आप देख सकते हैं, ये देखो आप, ये बबलिंग बहुत ज़्यादा करता है। ये टायर की कमी है। और अब मैं जो अपनी बाइक में टायर डलवा रहा हूँ वो हैं अपोलो अल्फ़ा H1। तो उसमें देखते हैं ये इशू आता है या नहीं आता, ये हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अब चलते हैं और मिलते हैं फिर आपसे अमरोहा। तो मैं आ गया हूँ दुर्गा टायर कंपनी, इस शॉप का नाम है। और मैं मिलता हूँ आपको अभी थोड़ी देर में। तो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं यहाँ टायर की शॉप में। आप देख सकते हैं यहाँ पे टायर ही टायर हैं। और इधर ही अपनी बाइक खड़ी है, इस टायर चेंज कराने हैं। तो ये अपनी बाइक का टायर अब खुलने लगा है। ये भाई टायर चेंज करेगा। भाई आपका क्या नाम है? सवाब अली। लगभग साइज सेम ही है इसका। ये 140 है, ये 150 है। लेकिन ग्राउंड क्लियरेंस में कोई भी ज़्यादा चेंज नहीं आएगा। चलो ठीक है, बंद करते हैं।
और अब अपनी बाइक टायर लगने के बाद में कैसी लग रही है आप देख सकते हैं। तो ये इस शॉप के ओनर हैं। और भैया आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम भाई अविनाश गोयल है और हमारी शॉप का नाम है दुर्गा टायर्स कंपनी। ये जगदी वालों के नाम से फेमस है अमरोहा में। अमरोहा में। और यहाँ पर आपको स्कूटी, रिक्शा से लेके जेसीबी तक के सभी टायर उपलब्ध मिलेंगे और सभी कंपनियों के टायर उपलब्ध मिलेंगे उचित रेट में, जिसमें आपको अलाइनमेंट, बैलेंसिंग, फिटिंग, सब रिपेयरिंग सब सुविधा मिलेगी। तो और मैंने भी भैया से ही टायर लिए हैं जी जी और मुझे काफ़ी अच्छी डील मिली है, तो भैया से मिलकर भी काफ़ी अच्छा लगा। थैंक यू भैया। बिल्कुल बिल्कुल ओके, मिलते हैं फिर आपसे कभी। बिल्कुल बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, बाइक के करवा दिए टायर चेंज और अब जो बाइक को चलाने में जो फील आ रहा है वो बहुत ही अच्छा है। बिल्कुल एकदम लाइट वेट हो गई है बाइक, बिल्कुल ऐसी चल रही है मक्खन। और जो बबलिंग थी वो भी बिल्कुल ख़त्म हो गई है, आप देख भी सकते हैं कोई बबलिंग नहीं है। पहले 40 की स्पीड पे भी पूरी बबलिंग करती थी और अब बाइक 70 पे है, तब भी स्टेबल है। टायर चेंज के बाद जो बबलिंग इशू था वो तो बिल्कुल ख़त्म ही हो गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो बनाने में यार काफ़ी मेहनत लगती है, तो एक सब्सक्राइब तो बनता है ना यार। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी के साथ मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। ओके, बाय।